अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं सब बेखैर वाफियत से होंगे। मैं आपका दोस्त शाहनवाज आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर है। आज दोस्तों की खिदमत में मक्खी चीने में खूबसूरत चीज़ें और इसमें नागरा डिब्बा में भी और अमृतसरी बीतल और मक्खी चीना मिक्स लाट आपको दिखा रहे हैं। वीडियो तफसील से बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब का चैनल वाजिद अली गॉड फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो माशाल्लाह जी मक्खी चीने में है, कुछ अमृतसरी बीतल में है। इनमें 3-4 बच्चों वाली हैं, बाकी जो है सोने वाली तैयार बकरियां हैं। एक एक का रेट लेंगे। बकरियां मैं आपको अपनी दिखा रहा हूँ। आज सेटअप हमने ये बनाया है, खुद के जानवर आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। एक एक का रेट बताएंगे और लाट का भी हिसाब लेंगे। इनमें कोई 5, 7 या 10 ले तो क्या हिसाब है। 15-16 जानवर टोटल है। तो इंशाल्लाह वीडियो तफसील से बनेगी। तो चलिए जी वीडियो करते हैं स्टार्ट। एक एक का रेट लेंगे, लास्ट में लाट का भी हिसाब देंगे कि पुट्ठे के हिसाब से आपको किस हिसाब में मिल जाएंगी। तो वाली है, इसका रेट लेने की कोशिश करते हैं, बाकी सारी तफसील आपको बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा बकरी जेड़ी फड़ी ये मुँह किस तरह 8 दंद होगी। तो ये जेडे बच्चे ने ये किन्ने दिनां दे ने? 20-25 दिनां दे ने। सुआ किनवा सूई है बकरी? तीसरा सुआ सूई है जी, ठीक है। और दूध कितना है इसके नीचे? दूध है 4 लीटर, 3 लीटर 4 लीटर है, लेकिन आप 3 लीटर देंगे, ठीक हो गया जी। इसका झोला उतारे हम देखते हैं। ये जी आपको झोला उतार कर दिखा रहे हैं जी। ये ज़बरदस्त चीज़ है जी माशाल्लाह। नंबर 1 पर दिखा रहे हैं जी। 3 लीटर गारंटी शुदा है, इससे ज़्यादा है लेकिन आपको 3 लीटर बता रहे हैं जी। 2 मादियों के साथ माशाल्लाह। चेक कर सकते हैं, चलाएं इसको। ये जी चेक कर ले। नंबर 1 पर आपको दिखा रहे हैं 2 मादियों के साथ। तीसरा सुबह सुई है, मुंह से 8 दांत है। छोड़ दे बकरी को, छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे। ये चेक करें जी नंबर 1 पर, ठीक हो गया जी। जी तो दोस्तों ये आपको इसकी डिटेल बताइए, बाकी इसका रेट आपको लेकर देते हैं। इसका जो रेट है वो क्या कर रहे हैं? प्यार मोहब्बत कितनी है? 75,000 की और गुंजाइश फ़ोन पर हो जाएगी। नंबर नोट करें 0336 98 101 0300 3698 101। व्हाट्सअप कॉल नंबर दोनों यही है। रब्ता आपने मुझसे करना है। बाकी ये मैं आपको अपने जानवर दिखा रहा हूँ क्योंकि आगे बंदा नहीं है, बंदा आगे ये खड़ा किया हुआ है, तो आपको रेट लेकर तफसील से बता रहे हैं जी। नंबर 1 पर आपको दिखाइए जी 2 बच्चों के साथ 85,000 और 75,000 बोला है, उसमें भी मजीद गुंजाइश हो जाएगी। 3 लीटर दूध है, तीसरा सुबह सुई है जी माशाल्लाह। ये चेक कर सकते हैं 2 मादियों के साथ, ठीक हो गया जी माशाल्लाह जी। नंबर 2 पर हमारे पास ये एक बकरी है, इसके नीचे 2 बच्चे हैं, दोनों नर हैं। दोनों नर हैं जी। ये कितने दिनों के हैं? 4 से 5 दिनों के हैं। ये चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। दोनों को इधर करें, ये चेक करें जी माशाल्लाह। 4 से 5 दिनों के बच्चे हैं जी माशाल्लाह। हाँ बिल्कुल, अभी छोटे बच्चे ही हैं। ये 4 से 5 दिनों की सोई हुई है। और ये बकरी है, मुंह से क्या है? ये वजन 6 है, 6 दांत है, ठीक हो गया है। अच्छा दूध कितना है इसके नीचे? सुआ कौन सा सोई है? दूसरा सुआ सोई है, ठीक हो गया जी। दूध कितना है इसके नीचे? 3 लीटर है, गारंटी शुदा है। झोला उतारें इसका। झोला उतार कर आपको दिखाते हैं जी। 3 लीटर इसके नीचे दूध है माशाल्लाह जी। ये चेक कर लें जी, ठीक हो गया। इसका थन चड्डा आपको चेक करवा रहे हैं, ठीक है। झोला रहने दें। अच्छा इसका रेट क्या करेंगे? इसका रेट 85,000 है। प्यार मोहब्बत 2 नर है इसके नीचे, 3 लीटर दूध है, मुंह से 6 दांत है, दूसरा सुबह है। प्यार मोहब्बत कितनी है? 85,000 से 80,000 से मजीद गुंजाइश हो जाएगी, ठीक हो गया जी। नंबर 2 पर आपको दिखा रहे हैं। छोड़ दें बच्चे, ये चेक करें जी। ये 2 बच्चे हैं माशाल्लाह, ज़बरदस्त फुल एक्टिव है माशाल्लाह। ये चेक करें, ज़बरदस्त हो गया जी। नंबर 2 पर आपको दिखा रहे हैं जी। नंबर जी 3 आ गया माशाल्लाह। एक और मक्खी चीने में खूबसूरत चीज़ है। इसके नीचे क्या है? ये जी नर है माशाल्लाह जी। कलर प्रिंट बच्चे का चेक करें। ये कितने दिनों का है? ये है 10 से 15 दिनों के बच्चे हैं। वो मादी इधर करें। फुल एक्टिव है, कलर प्रिंट सॉफ्ट जिल्द में, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं जी, ठीक हो गया है। ज़बरदस्त और आउट क्लास एक्टिव बच्चे हैं। बाकी फेस बकरी का चेक करें। मुंह से क्या है? 6। ये भी 6 दांत में है। सुबह कौन सा सुई है? ये दूसरा सुई है। अच्छा कितना दूध है इसके नीचे? इसके दूध बताते हैं 4 लीटर देगी इंशाल्लाह। 80 बता रहे 3 लीटर।
4 लीटर देगी, लेकिन आप 3 लीटर की गारंटी देंगे। ठीक है, झोला उतारें इसका जी। बाकी कलर प्रिंट बकरी का आप चेक कर सकते हैं। बच्चे भी माशाल्लाह बहुत ही आउट क्लास के दिए हैं जी। कलर प्रिंट बहुत प्यारा है, सॉफ्ट जिल्द है माशाल्लाह, सॉफ्ट बालों में है जी। ये इसका आपको झोला मज़ेदार है माशाल्लाह, बड़ी प्यारी चीज़ है जी माशाल्लाह जी। ये चेक कर सकते हैं जी, आउट क्लास की चीज़ है। अच्छा, इसका रेट क्या कर रहे हैं? पीने दे बच्चों को, पीने दे, रोके क्या रेट कर रहे हैं? इसका रेट भाईजान 80,000। 80,000। प्यार मोहब्बत कितनी है इसमें? 75,000 की। मजीद हो जाएगी। नंबर 0336 98 101 0300 3698 101 है। बाकी बच्चे भी आपको दिखाएं तफसील से। नंबर 4 पर आ गया जी, ब्लैक मक्खी चीने में। और बच्चे माशाल्लाह, बच्चे क्या है? दोनों मादी हैं जी। इधर करें बच्चों को, थोड़ा सा इधर बाहर निकालें। दोनों मादी हैं। बाकी कलर प्रिंट सॉफ्ट जिल्द में आउट क्लास की चीज़ें हैं जी माशाल्लाह। कलेजी कलर में मक्खी चीने में आती हैं, ज़्यादा वाइट हैं, बाकी थोड़ी थोड़ी सी इसमें जो है ना रेड में आती हैं। आउट क्लास की चीज़ है। और ये बकरी है, सुआ कौन सा सोई है? पहला सुआ सोई। पहले सुए में 2 दिए हैं माशाल्लाह। 4 दांत में। ठीक हो गया जी, ठीक हो गया जी माशाल्लाह। ये चेक करें, चला इसको आगे। बाकी कलर प्रिंट आप चेक कर सकते हैं बकरी का। और मादियाँ भी बड़ी आउट क्लास की हैं। झोला उतारें। इसका दूध कितना है? 3 लीटर गारंटी शुदा है। उतारें झोला, देखते हैं जी। 3 लीटर दूध बता रहे हैं जी माशाल्लाह। बाकी चीज़ आपको दिखाते हैं। ये इसका थन चड्डा माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त थन चड्डा है माशाल्लाह, आउट क्लास की चीज़ है। और रेट क्या करेंगे इसका? 65,000 है। प्यार मोहब्बत कितनी है इसमें? 60,000 की। और गुंजाइश करेंगे? ठीक है, छोड़ दें बकरी को, चलाएं आगे। ये जी चेक कर ले, छोड़ दे माशाल्लाह। 2 मादियों के साथ नंबर 4 पर आपको दिखाई है। 65,000 है। मजीद गुंजाइश कितनी की है? 60,000 की कर देंगी। बाकी आप रब्ता करें, इंशाल्लाह प्यार मोहब्बत हो जाएगी। बच्चों वाली का अलग रेट लेंगे और जो सोने वाली है उनका अलग रेट ले लेंगे। कमी बेशी भी हो जाएगी माशाल्लाह जी। ये चेक कर लेंगे, ज़बरदस्त चीज़ है जी। जानवर ज़्यादा है इसलिए 2-2 जोड़ा बनाकर आपको दिखा रहे हैं। ठीक है जी। नंबर 1 पर ये गब्बनों की जोड़ी आ गई है। ठीक है, वैसे 4 वो हो गई हैं और नंबर 6 और नंबर 7 आएगा जी। नंबर 6 और नंबर 7। ठीक हो गया जी। नंबर 6 पर है जी। ठीक हो गया। इसका क्या सीन है जी? कितने दिनों में सोएगी? 15 से 20 दिन लेगी। ये फेस वगैरह इसका आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, कलर प्रिंट आपके सामने है। ठीक है। और मुंह से क्या है? कौन सा सुआ सोएगी? दूसरा सुआ सोएगी। रेट क्या करेंगे इसका? 90,000। ठीक हो गया जी। नंबर 6 वाली 90,000 है। और ये है जी नंबर 7 पर। मुंह से क्या है? मुंह से 6 दांत है। सुआ कौन सा है? दूसरा है। रेट क्या करेंगे? कितने दिनों में सो रही है? 15 से 20 दिन। अच्छा, जोड़ी 90,000 की आपने बोली है। एक 90,000 की है। ठीक है। प्यार मोहब्बत कितनी है दोनों में? कितनी? 90 तो वैसे ही 180 170 करेंगे। और गुंजाइश कितनी करेंगे? फोन पर और भी गुंजाइश हो जाएगी। जोड़ी को छोड़ दें, जोड़ी चेक करें जी माशाल्लाह। ठीक हो जी। आउट क्लास की चीज़ है माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं जी। एक से बढ़कर एक है जानवर माशाल्लाह। कलर प्रिंट हर लिहाज से माशाल्लाह जी जानवर बड़े प्यारे हैं जी। चलाएं। ये आपको जोड़ा दिखा रहे हैं जी, ज़बरदस्त क्वालिटी में है जी। मुंह से 6 दांत है और तैयार है बिल्कुल। नंबर 7-8 पर आ गया जी माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ है जी। दोनों बहने हैं और दोनों सोने वाली हैं, बिल्कुल तैयार हैं। शौक कलर में है जी माशाल्लाह, बहुत ही आउट क्लास है। नंबर 7 और नंबर 8 है जी। ठीक है जी। क्या डिटेल है जी इसकी? नंबर 7 की बिल्कुल तैयार है। कितने दिनों में सोएगी? 15 से 20 दिन है। रेट क्या कर रहे हैं इसका? 90,000 है। प्यार मोहब्बत कितनी है इसमें? 85,000 की। और गुंजाइश कितनी है? फिर भी और होगी। ठीक हो गया जी। इसका क्या सीन है? ये भी तैयार है। 1 महीना लेगी। मुंह से क्या है? 6 दांत है। रेट क्या कर रहे हैं? 80,000। प्यार मोहब्बत 75,000 की जोड़ी। ठीक हो गया जी। जोड़ी का क्या हो गया? इसका 80 बोला है फाइनल। 80 बोला है और इसका 75 फाइनल। यानी कि ये कितना हो गया टोटल? 80 और 75 155 है। प्यार मोहब्बत मजीद हो जाएगी। जोड़ी 155 की है, मजीद गुंजाइश हो जाएगी। लास्ट में लाट का हिसाब लेंगे। छोड़ें दोनों को जी, छोड़ें।
ये जी चेक कर लें माशाल्लाह, बहुत ही आउट क्लास सॉफ्ट जिल्द में है जी, खूबसूरत चीज़ है। और दोनों बहनें हैं प्यारे कलर प्रिंट में है जी, ब्लैक मक्खी चीना में। जो शौकीन है भाई ब्लैक मक्खी चीने की, उनके लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है जी ये परचेज करने की। आउट क्लास चीज़ें हैं जी दोनों। ठीक हो गया जी माशाल्लाह। खुले पेट वाली है ये, जो नंबर 7 वाली है खुले पेट वाली है, नंबर 8 वाली भी अभी माशाल्लाह ज़बरदस्त खड़ी है जी दोनों। जाने दे माशाल्लाह जी। नंबर 9 और नंबर 10 क्या सीन है दोनों का जी? ये तैयार है। मुंह से क्या है? 6 दांत है। ठीक होगा जी, ये चेक कर सकते हैं। कितने दिनों में सू रही है? ये तैयार है 8 से 10 दिन। 8 से 10 दिन। क्या रेट करेंगे इसका? 85,000। प्यार मोहब्बत कितनी है? 80,000 की। मजीद गुंजाइश? नंबर 10 वाली का क्या सीन है जी? ये है नंबर 10। 70,000 है। प्यार मोहब्बत कितनी है? 65,000 की। और गुंजाइश हो जाएगी, बाकी पुट्ठे के हिसाब से भी लेंगे। ये कितने दिनों में सू रही है ये वाली? 20 से 25 दिन। ठीक है। और मुंह से दोनों 6 दांत है। दूसरा सुआ है। छोड़ दे जोड़ी को। ये चेक करें जी, जोड़ी माशाल्लाह कमाल की है जी, ज़बरदस्त चीज़ें हैं। ये चेक करें। आने दे इसको। ज़बरदस्त चीज़ है जी माशाल्लाह, ज़बरदस्त नकौड़े में खूबसूरत चीज़ है। नंबर 11 और नंबर 12 ऐसे है ना। नंबर 11 वाली जी ब्लैक में आ गई है, प्योर अमृतसरी बीतल में। फेस वगैरह चेक कर सकते हैं जी। मुंह से क्या है? 6 दांत है। सुआ कौन सा है? दूसरा है। रेट क्या करेंगे? कितने दिनों में सुएगी? 95,000 से कमी कितनी है? 90,000। और गुंजाइश हो जाएगी। नंबर 12 है जी ब्राउन में। मुंह से क्या है? 6 दांत है। रेट क्या है? 85,000 है। कितने दिनों में सो रही है? तकरीबन 1 महीना लेगी। कितनी गुंजाइश है? मजीद फ़ोन पर कमी बेशी हो जाएगी। जोड़े को छोड़ें। ये जोड़ा चेक करें जी माशाल्लाह, ब्राउन में और प्योर अमृतसरी बीतल में, और ये मक्खी चना में आ जाती है, और वो अमृतसरी बीतल में ब्लैक वाली है जी। जोड़ी का आपको रेट लिए कर दिया है, बाकी मजीद जो है ना फ़ोन पर गुंजाइश हो जाएगी। मेरा नंबर 033698110300398101। कॉल नंबर व्हाट्सएप नंबर दोनों यही है। नंबर 13 और 14 ये भी अमृतसरी बीतल में नागरा में आ गई हैं जी। नंबर 13 नंबर 14 है। क्या सीन है जी इसका? ये तैयार है। कितने दिनों में सुएगी? 20 से 25 दिन ले जाएगी। मुंह से क्या है? 6 दांत। रेट क्या करेंगे? इसका 75,000। प्यार मोहब्बत कितनी है इसमें? 70,000। और गुंजाइश? नंबर आ गया जी 14। क्या सीन है इसका? ये भी तैयार है भाईजान। कितने दिनों में सो रही है? 15 से 20 दिन। रेट क्या करेंगे? 70,000। प्यार मोहब्बत 65,000 की। जोड़ी को छोड़ें जी। ये जोड़ी चेक करें जी माशाल्लाह, पुट्ठे के हिसाब से आपको रेट लेकर देंगे लास्ट में। सोने वाली बकरियों का और जो बच्चों वाली है उनका दोनों का रेट लेंगे अलग अलग लाट का। ठीक है जी। नंबर 13-14 आ गया है। इसके अलावा जी जाने दे इसको, जाने दे। लास्ट में 2 रह गई हैं, अभी 2 रह गई हैं, उनका भी रेट लेते हैं जी लास्ट में। बाकी इंशाल्लाह लास्ट में पुट्ठे के हिसाब से पूछेंगे। ले आओ अगला जानवर लेकर आओ। नंबर 15 और 16 आ गया जी। ये नंबर 15 है, ये नंबर 16 है। क्या सीन है जी इसका? ये भाईजान लगी हुई है ऐसा फंडर करके। कितने दिनों की क्रॉस हुई है? ये हुई है 15 से 20 दिन है। मुंह से क्या है? 4 दांत में है। फेस कट, कानों की लेंथ वगैरह आप चेक कर सकते हैं जी। ठीक है। चौड़े कितने हैं और लंबे कितने हैं? ठीक हो गया जी। और ये 2 महीने की क्रॉस हुई है। 2 महीने की क्रॉस है। सौदा खाली का। मुंह से क्या है? 6 दांत है। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, इसका रेट क्या करेंगे? इसका 60,000। और इसका? भी 60,000। दोनों का 60,000 है। एक 20 है। प्यार मोहब्बत कितनी है? 1-10 की। मजीद गुंजाइश? दोनों क्रॉस हुई हैं, सौदा खाली का होगा। छोड़ें जी। एक 4 दांत में, एक 6 दांत में। ये चेक कर सकते हैं जी माशाल्लाह, ज़बरदस्त चीज़ें हैं जी माशाल्लाह, आउट क्लास की चीज़ें। ये चेक करें जी। जाने दे, आराम से जाने दे। ये चेक करें जी। ये 2 लास्ट थी, बाकी पुट्ठे के हिसाब से रेट लेते हैं जी। ज़बरदस्त चीज़ें हैं जी, एक से बढ़कर एक। ये जी आपको एक एक का रेट लेकर दिया जी माशाल्लाह। ये लाट आप चेक कर सकते हैं। इनमें 4 सोई हुई बकरियां और बाकी सोने वाली हैं 12। तो पुट्ठे के हिसाब से अभी आपको बताते हैं जी रेट। आगे आए। अच्छा, जो 4 बच्चों वाली हैं, अगर कोई इकट्ठी ले 4 बच्चों वाली सिर्फ, उनका क्या रेट है? 75,000।
75,000। प्यार मोहब्बत कितनी है? पूरे 70,000 पूरे 70,000 की हो जाएंगी। मजीद गुंजाइश होगी? फोन तो थोड़ी बहुत है। पूरे 70,000 में से भी गुंजाइश हो जाएगी। जो 4 बच्चों वाली लेगा, 4 बकरियां हैं, 8 बच्चे हैं, ठीक हो गया। जो बाकी 12 है ना, 12 सोने वाली हैं, पुट्ठे के हिसाब से क्या करेंगे? 80,000 नहीं, थोड़ा कम करें। 75,000 में भी मजीद गुंजाइश? फोन तो करांगा। फोन पर गुंजाइश 75,000 के हिसाब से अगर कोई इकट्ठी लाट ले 12 बकरियों की तो 75,000 में भी गुंजाइश हो जाएगी। चला इनको आगे आगे, ठीक हो गया जी। बाकी नंबर मेरा नोट कर लें, 0336 98 101, 0300 3698 101। रब्ता कर सकते हैं। कॉल नंबर व्हाट्सअप नंबर दोनों यही हैं। तो ये जी आपको आज लाट दिखाई है, माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त लाट बनी हुई है मक्खी चीने में और अमृतसरी बीतल नागरा में। आउट क्लास की चीज़ें हैं। इसी के साथ शाहनवाज को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह जी नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।